अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है, माइग्रेन की सर दर्द है, आपको अस्थमा की प्रॉब्लम है, कफ की प्रॉब्लम है, तो दोस्तों ये प्रक्रिया आप ज़रूर कीजिएगा। तो ये साइड हो गया है, अभी इस साइड पर हमें करना है। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज मैं जल नीति करूँगी क्योंकि दोस्तों कुछ दिन से मेरे नाक में बहुत खुजली मैं फील करी हूँ और थोड़ा मुझे ये नॉस्टल में थोड़ा ब्लॉकेज में फील करी हूँ। तो मुझे लगता है मुझे जल नीति करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि दोस्तों ये एक योगिक क्लिनजिंग टेक्निक है। और दोस्तों ये बिल्कुल एक वेलनेस का वीडियो दोस्तों आज मैं आपके लिए लाई हूँ क्योंकि बहुत वेदर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है दोस्तों। जब हम सांस लेते हैं तो हम प्रॉपर ऑक्सीजन हम ले नहीं पाते हैं, तो जिससे बहुत धूल मिट्टी बहुत गंदगी हमारे नाक में जमा रहता है और इससे हमारे नाक ब्लॉकेज रहता है और हम ठीक से ऑक्सीजन हमारे लंग्स पे नहीं पहुंचती। तो इसीलिए दोस्तों हमारे दोनों नॉस्ट्रल क्लीन लेना बहुत ज़रूरी है। तो जिस तरह से दोस्तों हमारी अगर हेयर अगर हम गंदा हो जाता है तो हम शैम्पू करते हैं, क्योंकि अगर हम ठीक से शैम्पू करके नहीं रखेंगे हमारे हेयर पे तो डैंड्रफ हो जाएगी और बहुत से हमारे हेयर प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी, हमारे बाल गिरने लगेंगे। तो ठीक उसी तरह से दोस्तों हमें हमारी नॉस्ट्रल भी क्लीन रखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन हम अपने नॉस्ट्रल कैसे क्लीन रखें? जल नीति। तो ये दोस्तों योगिक क्लींजिंग टेक्निक मैंने आपको बोला है, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही नेचुरल है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर आपके नाक में किसी तरह की घाव है तो दोस्तों इस प्रक्रिया को आपको टोटली अवॉइड करना है। तो चलिए मैं पानी गर्म कर लेती हूँ। तो पानी एकदम क्लीन पानी चाहिए, जो ड्रिंकिंग वाटर हम जो पानी पीते हैं ना, फिल्टर का पानी हमें वही लेना है। तो चलिए पानी गर्म करते हैं। मैं अभी पानी ले रही हूँ, ये ड्रिंकिंग वाटर है, क्लीन वाटर। तो इस पर देखिए मैं नमक ले रही हूँ थोड़ा सा, इसे अच्छे से मिक्स करना है। देखिए मैंने पानी बिठा दिया है, इसको थोड़ा गुनगुना गर्म पानी बनाना है, ज़्यादा गर्म नहीं, नहीं तो नाक में जलन होगा। तो जल नती करने के लिए हमें इस तरह की एक पॉट की ज़रूरत है। तो इस पट पर मैं पानी लूँगी, गुनगुना गर्म पानी, जिस पर मैंने नमक ऐड किया, आपने देखा है बस थोड़ा सा। तो अभी मैं पानी ले रही हूँ। दोस्तों देखिए मेरा पानी रेडी हो गया है, अभी मैं करूँगी। तो गाइस अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है, माइग्रेन की सर दर्द है, आपको अस्थमा की प्रॉब्लम है, कफ की प्रॉब्लम है, तो दोस्तों ये प्रक्रिया आप ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और ये बहुत ही नेचुरल है, कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। तो चलिए शुरू करती हूँ। मुंह को खोला रखना पड़ेगा क्योंकि सांस लेने के लिए। तो ये साइड हो गया है, अभी इस साइड पर हमें करना है। पूरा क्लीन हो गई है दोनों नोस्ट्रल। अब मैं अच्छे से क्लीन करूँगी नाक और मुंह को। फ्रेंड्स आपने देखा पानी अभी गिरा,
बहुत मेरे नाक ब्लॉकेज था दोस्तों, अभी बहुत फ्रेश लग हो गया है, बहुत क्लीन हो गई है और मैं बहुत अच्छे से दोस्तों सांस ले पा रही हूँ। जो पहले दोस्तों मुझे बहुत ब्लॉकेज में फील कर रही थी, अभी एकदम क्लियर लग रहा है, बहुत आराम लग रहा है। और दोस्तों जल नीति करने के बाद दोस्तों कपालभाति करना बहुत ज़रूरी है। अगर पानी आप पर यहाँ पर अगर रुका हुआ है तो उसे निकलना बहुत ज़रूरी है। इस तरह से आपको एकदम सीधा बैठना है और बैठने के बाद आपको सांस लेना है, फिर आपको छोड़ना है। तो इस तरह से करने से जितने भी पानी अंदर अगर थोड़ा सा भी अगर पानी अंदर रह गया तो आपकी सर दर्द हो सकती है, तो इसीलिए सब पानी इस तरह से निकल जाएंगे। तो गाइस आज की मेरी ये जल नीति वीडियो आपको कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, आप लोग वीडियो तो देखते हैं बट आप लाइक नहीं करते हो, प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। और हाँ, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। आपसे मुलाकात हो रही और एक नया फ्रेश वीडियो या नहीं ब्लॉग आने वाला है, तो तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।